अस्सलाम वालेकुम की हाल चाल है? ठीक ठाक हो? उम्मीद करता हूँ सारे ठीक ठाक हो बोले। क्या देखो जी साई साहब की गड्डी खलोती है। साई साहब ने फोन किया, मैं सुता हाँ। साई साहब का फोन आया इमरान साई का कि आइयो खेडिए। बैठ गए मैं थोड़े महल्ले आया, मैं आख्या चलो जी मैं आ गया। हूँ बिस्कुट पे खाना और साई साहब खेड़ते साई साहब के कोल जाने हूँ। लो जी इतने बाद 3-4 मुंडे अज साढ़े साई साहब बालां करान लगे अजे साहब एडा वड्डा गुट है अज कल वाली खच लै तू मंगतिया ओ साई साहब की हाल मिले नहीं मैनू बिस्कुट ना ना फाड़ सलाम लै रेनबो चेक करो ना बारिश हुई है बस हांजी हांजी रेनबो बन गई है ना हांजी हांजी बारिश तो बगैर रेनबो ओ देखो इथों निकले इथे जा रहे चेक करो रेनबो दे उत्ते ओए रेनबो दे उत्ते गेंदा कल रेनबो दे उत्ते गेंदा कल ओ टुट गया जी रेनबो दे उत्ते फिर गया जी गेंदे ते टेप करन लगे हैं। आ देखो जी रेनबो आज सूरज ओए है खच यू आज सारा बड़ी खच ताड़ा व्लॉगर ओए ओए आ देखी सूरज वेख ओए ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਘਰ ਲੈ ਜਾ ਆਪਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਬਣਾ ਹੁਣ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੈ। रेनबो चेक करो ओए होए ये चेक करो की है बदमाशी है बदल भी होए है इधर सूरज है इधर रेनबो है क्या बात है। ओ बंदा हना टेप लेके आ रहा है ओ देखो किथे मैनू नजर ही नहीं आन दिया। इधर आओ इधर इधर ना होवे गाड़ी जा ओ लेके आ रही है ओ आंदे जी ओ हां जी जी ओ इट्टां दे विच ओए ओ वे हुन बहुत ही गाड़ी हो गई है रेनबो चोरी रेनबो बहुत गाड़ी हो गई है अरे देखो हाय और प्लेयर आंदे ने थोड़ी थोड़ी बारिश भी हो रही है सूरज भी है बारिश तेज हो गई है सूरज भी है पहले तो बारिश तेज रेनबो और बारिश तेज हो गई है फूड है पहले तो बारिश तेज हो गई है पहले से बारिश तेज हो गई है फूड है यार मेरा मोबाइल गिल्ला हो जाना ते ਇੱਥੇ ਕਰਨੇ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਖੇਡ ਕੇ ਘਰ ਚੱਲੇ ਆ रेनबो चेक करो ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਨਾਲ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।